देखिए अभी देख रहे हैं हम लोग इनका सर्वाइकल का प्रॉब्लम है, ठीक है। और सर्वाइकल में हम लोग C7 से स्टार्ट करेंगे एडजस्टमेंट करना, और C1 तक जाएंगे हम लोग। तो सबसे पहले C7 C6 में एडजस्ट कर रहे हैं हम लोग। ये हल्का सांस लीजिएगा, छोड़िए, नॉर्मल लूज प्लस, सांस लीजिएगा, छोड़िए, वेरी गुड, थोड़ा सा मूव करिए, बस रिलैक्स। बिल्कुल लूज रखिएगा ना।